क्या आपने कभी सोचा है इतनी भारी एरोप्लेन आसमान में कैसे उड़ जाती है? असल में जब एरोप्लेन आगे की ओर तेजी से बढ़ता है तो उसके पंख हवा को नीचे की ओर धकेलते हैं और हवा उसे ऊपर उठाती है। इसे कहते हैं लिफ्ट फोर्स। इंजन देता है थ्रस्ट यानी आगे बढ़ने की ताकत और पायलट कंट्रोल करता है सब कुछ ताकि प्लेन सुरक्षित आसमान में उड़ सके। तो अगली बार जब आप प्लेन में बैठें, याद रखिए आप हवा की ताकत पर उड़ रहे हैं। मैं डेली वीडियो अपलोड करता हूँ, सब्सक्राइब करो।